अस्सलाम वालेकुम किसान दोस्तों, मेरा नाम सादत क्यूम और मैं एग्री टॉक्स बाय सादत में आपके साथ गुफ्तगू कर रहा हूँ। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि मूंजी की वो कौन सी स्टेज है जिस पर हम मूंजी की कटाई करें तो हमें वेट भी अच्छा मिले और मंडी में रेट भी अच्छा मिले। तो आए देखते हैं। ये चेक करें, ये अब जो मूंजी का सिट्टा है ये तकरीबन 60% इसके अंदर गोल्डन कलर के दाने हो चुके हैं, गोल्डन येलो, और 40% अभी ग्रीन है। इसी तरह ये सिट्टा है, इसकी भी यही सूरत हाल है। जब हमने सिट्टे के अंदर देखना है कि 80 से 90% दाने गोल्डन येलो हो जाएं, 10% ग्रीन हो, तो उस वक्त हमने कटाई करनी है। जैसा कि ये भी मैं आपको दिखाता हूँ। ये चेक करें, ये अब सिट्टा बिल्कुल तैयार है कटाई के लिए। अगर सारे सिट्टे इस तरह हो गए हैं, या ये देखें सिट्टा, ये चेक करें, अगर सारे सिट्टे इस तरह के हो गए हैं तो फिर आपने मूंजी को कटाई करनी है। ये देखें, यहाँ पे गोल्डन येलो पैटर्न आपको नज़र आ रहा है, ये ग्रीन पैटर्न है। ये चेक करें, हमें ये मूंजी को ओवरऑल देखें गोल्डन है। आइए ये देखते हैं, ये हाइब्रिड मूंजी, ये देखिए अब ये बिल्कुल बेहतरीन है। 80 से 90% गोल्डन दाने हो चुके हैं, 10% के राउंड अबाउट ग्रीन है। अगर आप मुंजर देखें तो ज़्यादातर गोल्डन नज़र आ रहे हैं। जब आप ऊपर से एक नज़र देखें पूरे क्यारे को, जैसा कि ये अभी आप देखेंगे, ये 86 मुंजी है इसकी, तो आपको एक गोल्डन येलो लेयर नज़र आए कि इस तरह गोल्डन कलर के दाने हैं, ज़्यादातर गोल्डन कलर नज़र आए, तो ये कटाई का वक्त है। इस वक्त अगर आप मूंजी की कटाई करेंगे तो आपको वेट भी अच्छा मिलेगा और मंडी में रेट भी अच्छा मिलेगा। शुक्रिया।